आपने फरमाया 4 आदमी ऐसे हैं जिनकी रमजान और शब कदर में भी बख्शिश नहीं होती, बस इससे हम अपने आप को बचाएं। कौन है या रसूलुल्लाह? आपने कहा मुदमिन खम्र, शराब का आदि, जो रोजाना शराब पीता है, इसकी रमजान में बख्शिश नहीं। हक़्क़ुल वालिदैन, जो माँ बाप का नाफरमान है, इसकी बख्शिश नहीं। क़ातिउर रहम, रिश्तेदारों से लड़ने वाला, इसकी बख्शिश नहीं। अल मुशाहिन, दिल में बुग़्ज़ रखने वाला, इसकी बख्शिश नहीं।